हे एवरीवन, 9 days 9 colors। इस नवरात्रि में मुझे मौका मिला है कि मैं 9 वुमेन ऑन्ट्रप्रेन्योर्स के साथ उनकी जर्नी, उनकी स्टोरी और कैसे वो इस मुकाम तक आकर पहुंचे हैं इस बारे में बात करूं, और बहुत पावरफुल ऐसा एक्सपीरियंस मैं फील कर रहा हूं। और उसी नोट पर आज का जो एपिसोड है, इस एपिसोड में मेरे साथ है डॉक्टर नीता, एंड ट्रस्ट मी, अनदर एग्जाम्पल एंड अनदर इंस्पिरेशन फॉर ऑल द वुमेन who are still thinking about starting up or who somehow feel के being a woman we can't be into business. I have a perfect example for you. So we have Dr. Neeta, who is the founder of Next Gen Gurukul, and she also runs a training academy. So Dr. Neeta, please introduce about yourself to our viewers. Firstly, thank you very much for giving me this opportunity. And I really like the initiative, Nav Durga, Nav Din, or Nav Color. It's really amazing. So, yeah, you have already mentioned about me. So, yeah, two companies I'm running. One is Neeta Training and Consulting Services, and another is my own brand of preschool, that is Next Gen Gurukul Preschool. But definitely, it was not initially. This is evolving a journey from employee to entrepreneur. So yeah, I was started my career as employee maybe in 2005 as a professor of Management Institute. I was teaching to MCA, MCM, and MBA students, and I was head of the department for MCA department. That was my journey. But when I get into my motherhood in 2009, actually, I feel that 9 to 5 is not my cup of tea. And when I was actually searching for daycare centers because I could not give time to my small child, and 9 o'clock means 8 o'clock, I have to get out of home, and 6, 7:30, maybe I could not see him. So that was a very, very huge pain for me. And that makes me realize that, oh, I could not actually continue with this kind of lifestyle. I want my me time, and I want to give my personal time to my family. And that's how I get into entrepreneurship journey. In 2010, I was started my first preschool. So because I was into academics in education field, and I was not knowing much about business. So still I was doing both the things because liabilities were there. I could not instantly leave my job, and it was a wonderful job. It was first as permanent job, and the salary was very good. When I actually think of leaving job, no, people were counting me, अरे पागल हो गई है. पागल और वैसे भी ऑन्टरप्रेन्योर्स क्रेजी पीपल होते हैं, तो आई काउंट हो इन दैट ओनली. वी आर क्रेजी पीपल, वी आर पैशनेट पीपल. या पैशन पीपल्स। So, yes, that time everyone was laughing on me. Even my in-laws and all आज भी बोलते, इतना अच्छा जॉब था, पता नहीं अब क्या करती है. तो दे वर प्राउड, लाइक प्रोफेसर है हमारी बहू, बट नाउ दे आर लाइक पता नहीं क्या करती है, छोटे बच्चों का कुछ चलाती है, ऐसे कुछ, दैट काइंड ऑफ थिंग. बट दैट्स फाइन फॉर मी. तो वहां से जर्नी स्टार्ट हुआ था कि मैं डे केयर सेंटर देख रही थी बच्चे के लिए, एंड आई वाज एक्चुअली इंस्पायरिंग कि अच्छा, मेरे बेटे को एक तो दूसरे बच्चे भी मिलेंगे, एनवायरमेंट भी मिलेगा, और मेरा बिजनेस भी सेटअप हो जाएगा. तो दैट वाज द थॉट एक्चुअली. बट ऑफ कोर्स वुमेन, अगेन इंडियन वुमेन विथ लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो टाइम लगा, बहुत सारी चीजें आई, बहुत सारे चैलेंजेस हुए, बट फिर भी मैंने वो स्टार्ट किया था. 2016 तक मैंने उसको सस्टेन किया, अलोंग विद जॉब, अलोंग विद माय पीएचडी. माय चाइल्ड वाज स्मॉल एट दैट मोमेंट ऑफ टाइम. माय एमबीए वाज गोइंग ऑन, आई गॉट माय प्रमोशन. सो वहां पे मैं एचओडी का रिस्पॉन्सिबिलिटी ऐड हो गया था. तो सारी चीजें, मतलब सो मेनी पैरामीटर्स वर ओपनिंग एट दैट, ओपन थे उस टाइम पे. और इतना सारा सब कुछ करते करते एक दिन ऐसे हुआ कि वहां पे जहाँ पे प्रॉपर्टी था ना, कुछ सोसाइटी के लोगों ने सिर्फ पार्किंग के छोटे छोटे इश्यू की वजह से कंप्लेंट कर दिया लैंडलॉर्ड को, एंड लैंडलॉर्ड ने मुझे 1 महीने के अंदर प्रॉपर्टी खाली करने के लिए बोला. अरे बाबा। तो दैट वाज अ ह्यूज सेटबैक फॉर मी, बिकॉज ऐसे हो गया कि 1 महीने के अंदर, उस टाइम पे 100 स्टूडेंट्स थे मेरे पास, 20 से ऊपर स्टाफ मेंबर्स थे. तो
तो ये 1 महीने के अंदर सारा सेटअप दूसरी जगह पे लेके जाना, उस टाइम पे 1 महीने के अंदर प्रॉपर्टी भी नहीं मिला, मतलब बहुत सारे चैलेंजेस आए. एंड देन लाइक हमने मैनेजमेंट ट्रांसफर किसी और को किया, बट उसने भी पैसा डुबा तो दिया ही, लेकिन और कर्जा करके रख दिया. तो बहुत सारे बाप प्रॉब्लम हुए, और उस दौरान ऐसे हुआ कि जॉब भी चला गया था, मतलब मैंने छोड़ दिया था जॉब, और फिर उसके बाद ये सारा हुआ. सो देर वॉज अ बिग स्वैम्प पीरियड इन बिटवीन, वेर इन आई एक्चुअली गॉन थ्रू दोज फेजेस, निगेटिव फेजेस ऑफ माई लाइफ. बट देन अगेन आई रिकलेक्ट माई सेल्फ एंड गेट आउट ऑफ दैट डिप्रेशन वाला सिचुएशन एंड ऑल. एंड देन इन 2016, नवंबर 2016 आई स्टार्टेड, दिस वॉज हैपेंड इन मार्च 2016, इन नवंबर 2016 आई स्टार्टेड नीता ट्रेनिंग एंड कंसल्टिंग सर्विसेज. तो अगेन दिस वॉज इनिशियली कॉर्पोरेट ट्रेनिंग कंपनी, इट वॉज स्टार्टेड विद द इंटेंशन ऑफ सॉफ्ट स्किल एंड बिहेवियरल ट्रेनिंग काइंड ऑफ थिंग. बट वेन आई स्टार्टेड एंड आई वॉज इन अकेडमिक्स, आई वॉज नॉट हैविंग दैट मेनी कनेक्ट्स इन कॉर्पोरेट्स. तो HR के कनेक्ट्स चाहिए अच्छे प्रोजेक्ट्स मिलने के लिए. ऑफकोर्स आई वॉज गेटिंग प्रोजेक्ट्स, बट इट वॉज लाइक फॉर सेल्फ एम्प्लॉयमेंट काइंड ऑफ थिंग. पीपल वर गिविंग मी ट्रेनिंग असाइनमेंट्स एंड ऑल, बट एज अ कंपनी वॉट एवर काइंड ऑफ ट्रेनिंग असाइनमेंट शुड बी देयर, सो दैट काइंड ऑफ कैश फ्लो वॉज नॉट देयर. And at that moment of time, I realized when I started my school, no, I was having this teachers training courses, and that's how I get into teachers training institute. So then we grieve, like I focus on teachers training. Then we started one center. Then we actually get into franchisee model, and within a very little amount of time itself, we grown up to near about 100 centers were there. Wow, But then brilliant. what happened, you know, Yeah. lockdown comes, Oh corona comes, and then it was like second hit, because education school hi band hai na, to fir yeah. school hi band hai, to fir teachers training mein kaun aayega. To that was again another setback, and at that moment of time again we get into online mode. And then last year recently I started my own preschool brand, March 2023. We started Next Gen Gurukul preschool, and then in October we gave our first franchisee at Balewadi. In Nasik we were started in April, and then fourth center we started in June. So now we grew, and this year's target is 20 centers. So yes, this is what is the whole journey. Super. So when you were sharing your story, when you were sharing your journey, मैं इस एंगल से देख पा रहा था कि द ग्राफ इज लाइक यू नो सेटबैक, देन यू अगेन बाउंस बैक, सेटबैक, अगेन यू बाउंस बैक. और ये वाला जो क्वालिटी है, ये क्वालिटी एंटरप्रेन्योर्स के लिए इट इज लाइक अ वेरी सीक्रेट इंग्रेडिएंट फॉर सक्सेस. अ लॉट ऑफ पीपल हैव दिस के टैलेंट स्किल, लेकिन उससे ज्यादा बड़ी चीज है कि हाउ कंसिस्टेंट यू आर. और आपके केस में आई एम एबल टू सी दैट, क्योंकि बहुत बार प्रॉब्लम्स आने के बाद ही लोग यूजुअली क्विट करते हैं. नो नो वन वॉन्ट्स टू स्टार्ट अ बिजनेस एंड क्विट, बट कहीं ना कहीं प्रॉब्लम से बॉग डाउन हो जाते हैं. बट आपके जर्नी में मुझे दिखता है कि आपने प्रॉब्लम्स को फेस करके उसको ओवरकम करने का एटीट्यूड रखा. एंड प्रोबेबली दैट इज वन ऑफ द रीजन व्हाई यू आर एट दिस लेवल, एंड दैट्स रियली अप्रिशिएबल, आई मीन रियली कमेंडेबल. सो थैंक यू. मूविंग ऑन फर्दर, मैंने जैसे मैं आपकी जर्नी विटनेस कर रहा हूँ, तो मुझे पता है कि आपको बहुत सारे अवार्ड्स भी मिले हैं, तो कुछ उस बारे में वुड यू लाइक टू शेयर? हाँ, अवार्ड्स तो बहुत सारे मिले हैं. सबसे बड़ा जो है वो भारत शिक्षा रत्न अवार्ड था. आई गेस बहुत पहले मिला था वो, तो जब मैं एजुकेशन फील्ड में एज अ प्रोफेसर थी उसी टाइम पे मुझे मिला था. दिल्ली में काफी बड़े मिनिस्टर्स से मिला था. आई डोंट रिमेम्बर द नेम अभी, नहीं याद आ रहा है, बट बताऊंगी मैं आपको. सो दैट वाज वन ऑफ द बिग अवार्ड. देन बाकी तो बहुत सारे हैं जो कंटिन्यूअसली अभी रिसेंटली भी मैंने एक डाला है, तो और अभी अपकमिंग में भी बहुत सारे हैं. तो हाँ, अवार्ड्स, रिवॉर्ड्स, रिकग्निशन, इट्स अ पार्ट ऑफ जर्नी, बट इट्स नॉट द डेस्टिनेशन. आई फील विद इन दिस, मतलब सक्सेस यहाँ नहीं चढ़ना चाहिए, दैट इज वॉट इज द बेसिक थिंग. तो ये हमेशा, मतलब ये तो जर्नी है अपना, ये चलता रहेगा. और सक्सेस से ज्यादा मुझे एक्चुअली प्रॉब्लम और चैलेंजेस जब आते हैं ना, तो मुझे एक्चुअली वो टैकल करना, मुझे लगता है वो ज्यादा इम्पॉर्टेंट है आपकी लाइफ में, कि आप किस तरह से चैलेंजिंग सिचुएशन में आप अपने आप को केटर करते हो, या कैसे अपने आप को संभालते हो. तो यह है बहुत सारे, देर इज अ बहुत लिस्ट ऑफ सारे, ओवर. यस आई कैन अंडरस्टैंड.
सो मूविंग ऑन फर्दर, मैं हमेशा सोचता हूँ कि एंटरप्रेन्योरशिप एक अलग कैटेगरी है, एक टफ प्रोफेशन है, इसीलिए शायद बहुत कम परसेंट ऑफ पीपल दे यू नो ऑप्ट फॉर एंटरप्रेन्योरशिप। इवन इन योर केस वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप भी अपने आप में एक बहुत एक्सक्लूसिव कैटेगरी है, जहां पे बहुत कम वुमेन इस बारे में सोच पाते हैं और एफर्ट डाल पाते हैं। तो मेरा क्वेश्चन ये रहेगा आपके लिए कि बीइंग एन इंडियन वुमेन एंटरप्रेन्योर, दैट टू इफ आई एम नॉट रॉन्ग यू आर फ्रॉम अ मराठी फैमिली, सो आई एम ऑल्सो फ्रॉम मराठी फैमिली, सो आई नो द चैलेंजेस इन मराठी कम्युनिटी इन टर्म्स ऑफ बिजनेस, बिकॉज बहुत ज्यादा लोग ये जॉब ओरिएंटेड होते हैं। तो ये वाली जर्नी आपकी कैसी थी, या किस टाइप के चैलेंजेस आपने फेस किए बीइंग एन इंडियन वुमेन एंटरप्रेन्योर हु इज ऑल्सो हु हैव फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज, तो क्या क्या प्रॉब्लम्स Rightly mentioned. थी? या Yeah, as you rightly said, in Maharashtrian people, actually, rather Marathi people, we are having this tendency that they are having definition of success is job. It's not business. Means if you are doing job, oh, relax है महीने के एंड में पैसा तो आएगा ही ना. तो that is what is they feel कि easy making money and no risk. Because sometime or definitely business is a risk oriented thing wherein we have to invest first and then there are a lot of challenges and we have to do everything. So of course वो सारे challenges जो एक person को आते हैं as a business वो तो आए ही. And apart from that being a woman, we are actually first we are into the role of those kind of thing family member में. जैसे पहले हम बीवी है किसी की, माँ है किसी की, हम बहू है, बेटी है. तो ये जो रोल्स है ना ये ज्यादा इम्पोर्टेंट होते हैं. बाहर आप कुछ भी करो लेकिन आपको ये रिस्पॉन्सिबिलिटीज जो है वो आपको पहले निभानी ही पड़ेगी. और उसमें भी आपको 100% ही देना पड़ेगा. इट्स नॉट 50% 60% नहीं चलेगा. तो ये करते हुए जब आपको आपके एम्बिशंस भी होते हैं आपके ड्रीम्स भी होते हैं ना तो थोड़ा सा मुश्किल तो आती है. एंड बहुत बार ऐसे होता है कि अपने ही समझ नहीं पाते हैं हमारे एक्चुअली ड्रीम्स को या फिर हमारे एम्बिशन को. एंड कभी कभी दूसरों से ज्यादा अपने ही कुछ प्रॉब्लम्स चैलेंज ऐसे हो क्रिएट करते जाते हैं हैं। जिसकी वजह से हम नहीं कर पाते हैं बहुत सारी चीजें. बट हाँ, उसको ओवरकम करने के लिए अभी एक्चुअली पहले मुझे वो टेक्निक्स नहीं पता थे. मैं स्पिरिचुअलिटी में वगैरह नहीं थी तो बहुत चैलेंजेस आते थे. एंड रिलेशनशिप में एडजस्ट करना कभी कभी बहुत चैलेंजिंग हो जाता था. बट नाउ आई अंडरस्टैंड, आई हैव लर्न द टेक्निक हाउ टू मैनेज द पीपल एंड हाउ टू प्लीज द पीपल इन रिलेशनशिप. सो यस, दैट इज अगेन द ट्रिक, दैट इज अगेन द यू मे से वन टेक्निक वन स्किल यू हैव टू डेवलप. एंड इट्स अ मैसेज फॉर ऑल द वुमेन हु आर एक्चुअली फेसिंग चैलेंजेस इन देयर रिलेशनशिप that we need to actually send that positive vibes to them at that universe level, frequency level. Actually, you have to send that positivity. If you will think negative about them, no, so definitely they are going to create that kind of problems within your life. So yes, there are some kind of you may say spiritual learnings which help me out to overcome these challenges. But responsibilities are too much, and you cannot say bye bye to responsibilities. You have to be there and you have to show your responsibility at every front. चाहे मतलब आप ये नहीं बोल सकते कि आप यहाँ पे नहीं रहोगे और आपको कहीं और रहना है तो आप ये नहीं करोगे, आप बोल नहीं सकते. तो ये थोड़ा सा तो है और वो मैनेज करना पड़ता है और वो तो जर्नी है. तो देर इज नो एंड टू दैट काइंड ऑफ थिंग. सो तो बस चलता है और चलता रहेगा, आई गेस. सुपर, वेरी वेल शेड, वेरी वेल शेड। स्पेशली दैट पार्ट आई थिंक बहुत सारे लोग स्पेशली इंडियन कॉन्टेक्स्ट में रिलेट कर पाएंगे, आणि जे मराठी कम्युनिटीचे आहेत तर त्यांना पण ते खूप जास्त असं वाटेल की ही तर माझ्याच मनातली गोष्ट आहे जे तुम्ही बोलले, की देर आर पीपल इन युअर फॅमिली और मे बी युअर क्लोज वन, दे मे नॉट बी एबल टू अंडरस्टँड कि आपका विजन क्या है, आपका एग्जैक्ट ड्रीम क्या है, और आप ये जो कर रहे हो वो क्यों कर रहे हो। सो फॉर देम इट माइट बी चैलेंज। वैसे देखा जाए तो उनकी भी कोई गलती नहीं है, बिकॉज वो बोलते हैं ना हम कि हमने वो हमारे खून में ही वो धंधा जो बोलते हैं वो शायद हमने देखा ही नहीं बचपन से, तो उनके लिए भी वो चैलेंज होता है।
बट इन स्पाइट ऑफ दैट अगर आप जैसे लोग सामने आके ये चीज करते हैं तो वो एक एग्जाम्पल बनता है, और वो जो कम्युनिटी में जो कल्चरल चेंज चाहिए वो चेंज आपके जैसे लोगों की वजह से आता है। तो आपको देख के कदाचित खूब सारा वुमेन ऑन्टरप्रेन्योर्स हैं, शायद बहुत सारे वुमेन ऑन्टरप्रेन्योर एस्पायरिंग ऑन्टरप्रेन्योर होंगे जो देख के शायद सोचेंगे नहीं अगर ये कर सकती है, अगर ये मराठी फैमिली से है, ये अगर एक मैरिड वुमेन है तो मैं क्यों नहीं कर सकती। ये जो सवाल है कि मैं क्यों नहीं, ये सवाल उनको इंस्पायर करेगा एंड इसका जवाब वो आप में देखेंगे। तो आप जितना आगे बढ़ते रहोगे उतना उनको भी वो इंस्पिरेशन मिलता रहेगा एंड आई एम श्योर कि आप बहुत ज्यादा देयर इज अ लॉन्ग वे टू गो। सो इट्स रियली इंस्पायरिंग स्टोरी फॉर ऑल द व्यूअर्स। थैंक यू सो मच. सो आई एम श्योर कि ये जो जर्नी है एंटरप्रेन्योरशिप की या फिर जो भी सेटबैक्स है, या आपने बोला कि स्पिरिचुअलिटी वाइज बोलो या फिर आपने बहुत सारे स्किल्स टेक्निक्स इम्बाइब किए, तो आई एम श्योर इसमें बहुत सारे मेंटोर्स या कोचेस इनका रोल रहा होगा। कुछ मेंटोर्स के साथ आपने उनके कुछ ट्रेनिंग प्रोग्राम्स या कुछ कोचेस के साथ आपने वन ऑन वन उनका कुछ ये लिया होगा। तो मैं चाहता हूं कि आप इस बारे में बात करें कि हाउ मच इम्पोर्टेंट इज अ रोल ऑफ अ मेंटोर और अ कोच इन योर जर्नी। It's a very wonderful question and close to my heart actually. First thing is, ये तो सारे लोग जो बिजनेस मेंटोर बिजनेस कोच है वो तो अपनी लाइफ में अभी आए हैं, बट मेरा सबसे बड़ा मोटिवेशन इंस्पिरेशन जो है वो मेरी माँ है. वाह अगर मैं थोड़ा पर्सनल बताना चाहूँ तो एक्चुअली मैं बहुत ही हम्बल बैकग्राउंड से हूँ. मेरे पिताजी एक्चुअली ही हैज नॉट गॉन टू स्कूल इटसेल्फ. He don't know what I have done or what my other siblings have done. So my mother, she has at that moment of time, she was done her 12th, and she always think in that positive mode कि नहीं मैंने मतलब मैं कुछ नहीं कर पाई मेरी लाइफ में, बहुत मैं जॉब वॉब नहीं कर पाई बिकॉज उनके फैमिली में प्रॉब्लम थे, उनकी लाइफ में बहुत सारे चैलेंजेस थे, लेकिन उनको हमें बड़ा देखना था, बड़ा बनना बन के देखना था. तो उन्होंने ना हमें बहुत इंस्पिरेशन दिया. एंड अगेन हमारा फार्मर वाला बैकग्राउंड था घर में. मी पाटिल फॅमिली मधून आहे, तर घरी शेती गाई वगैरे ह्या सगळ्या गोष्टी होत्या. अरे एंड वा देन इट हॅपन्स की इव्हेंच्युअली आम्हाला वी गेट इन टू बिझनेस. आमच्याकडे दुकान होते, ग्रोसरी शॉप्स. सो इट वॉज अ चेन अगेन, थ्री फोर ग्रोसरी शॉप्स वर देर. एंड माई मदर यूज टू हँडल ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग बिकॉज माई फादर वॉज नॉट यूज टू डू दैट कैलकुलेशन एंड ऑल. एंड एट दैट मोमेंट ऑफ टाइम कैलकुलेटर एंड ऑल दैट वॉज व्हेरी रेअर. सो आठवत आहे आपल्या किराणाची पूर्ण लिस्ट आणि त्याच्यामध्ये ते मॅन्युअली कॅल्क्युलेशन करायचे. मॅन्युअल सो दॅट कॅल्क्युलेशन। काइंड ऑफ थिंग, हा. सो ही शी यूज टू ऍक्च्युअली हँडल ऑल दोज काइंड ऑफ थिंग. सो शी वॉज अ ग्रेट इन्स्पिरेशन फॉर मी. सो शी इज माय फर्स्ट मेंटॉर इन माय लाइफ. एंड देन सिस्टर शिवानी, व्हेन एक्चुअली आई वॉज वर्किंग ऑन वन ऑफ माय वर्कशॉप, आई एम अ विनर, बिलीव एंड अचीव. एट दैट मोमेंट ऑफ टाइम मेनी मेनी ऑफ माई क्वेश्चन वर नॉट गेटिंग आंसर बाय साइंस, एंड एक्चुअली आई वॉज गेटिंग आंसर्स फ्रॉम स्पिरिचुअलिटी. सो आई एक्चुअली केम अक्रॉस मीन मीन आई वॉज वेन आई वॉज डूइंग माई रिसर्च आई केम अक्रॉस टू सिस्टर शिवानीज वीडियोज. देन एक्चुअली मैंने पूरा वॉट एवर अमाउंट ऑफ वीडियो शी वॉज हैविंग, देर आर सो मेनी लेसन एंड सीडीज. एट दैट मोमेंट ऑफ टाइम आई वॉज मेंशन नो कि 100 सेंटर्स एंड ऑल. सो आई वॉज ट्रैवलिंग अ लॉट. सो आई यूज टू लीसन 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 अ लॉट. एंड देन दैट्स हाउ शी ऑलवेज फोर्स्ड इन एवरी ऑडियो दैट सम टाइम गो टू सम ब्रह्म कुमारी सेंटर एंड गेट दैट 7 days का कोर्स एंड ऑल दैट काइंड ऑफ थिंग. सो गॉड्स रिविलेशन आई रिमेम्बर वन ऑफ हर सीरीज वॉज देयर. एंड आफ्टर कंप्लीशन ऑफ दैट सीरीज देन आई वेंट टू ब्रह्म कुमारीज एंड देन स्पिरिचुअलिटी केम इन माई लाइफ. देन मेनी स्पिरिचुअल गुरुज वर देयर. सद गुरु आई फॉलो, गुरु गौड़ गोपाल आई फॉलो. एंड रिसेंटली ऑफकोर्स इन करोना आई वॉज फॉलोइंग टू विवेक बिंद्रा सर. आई वॉज आई बी सी ऑल्सो एंड एट दैट मोमेंट ऑफ टाइम वेन अदर बिजनेसेस वर नॉट वर्किंग सो आई वर्क विद बड़ा बिजनेस. एंड देन रिसेंटली इन आई गेस 2022 आई वॉज स्टार्टेड विद पैशन प्रीनियर जर्नी. सो देवगढ़ भी इज, यस देवगढ़ भी इज माई करंट मेंटोर. प्रीवियसली आई स्टार्टेड विद पीपीएमएम, दैट इज पैशन प्रीनियर मास्टर माइंड. देन आई वॉज चोजन इन टू इनर सर्कल. इन इनर सर्कल अगेन नाउ आई हैव चोजन फॉर द सुपर 20.
So this is Wow. what is the big achievement wherein they have chosen few of the mentees who are doing very well in their businesses and achieving all the targets and all. So now they are working very closely with these 20 people. So now I'm working with them, and yes, there is a lot of energy in the circle. All the passionpreneurs are, they are crazy people and full of energy, like a lot of energy comes from the community. So yes, I feel that mentor plays a very, very huge role in your whole journey. It's not only your professional journey, but your personal journey, because personal life is something which is very emotional, and we human beings are emotional being. Though we are thinking, like intellectually, we take more of the decision, but it's, we think that it's intellectual, but actually we are emotional being. So yes, we evolve at the mindset level, at the spiritual level, and these mentors actually gives us that personality. Very well said. Very well said. Fantastic. I think a lot of people are getting inspiration when they are listening to this. There are a lot of people who are also getting direction, and there are a lot of people who might also be getting a vision. And then there might be some people who are also getting a how part, the technique, because you are probably that example where you are a self-motivated person, you have a vision, you have seen a lot of challenges, you also know the value of self-development, you have a lot of mentors and gurus who are there to support. So, and you are also in the right community. So ये सारी चीजें जो है कहीं ना कहीं एक सक्सेस का कॉम्बो है. तो आई एम श्योर कि जितने भी लोग इसको सुन रहे हैं, दे आर गेटिंग इन यू नो व्हाट एवर दे आर लुकिंग फॉर, दे आर गेटिंग इन दिस पर्टिकुलर एपिसोड. सो थैंक्स फॉर शेयरिंग डॉक्टर नीता. सो टू कंक्लूड दिस पर्टिकुलर एपिसोड, आई वॉन्ट यू टू शेयर सम ऑफ योर थॉट्स और एडवाइसेस और सजेशंस टू द एस्पायरिंग वुमेन एंटरप्रेन्योर्स. There are a lot of girls who are maybe, you know, taking an education. There are some who are in a job. There are some maybe in the housewife, and they realized ki शायद double income group होना जरूरी है. We want to support to our partners. तो जितने भी women entrepreneurs हैं, वो business में आना चाहते हैं या शायद initial stage पे है, आपके उनके लिए क्या advice रहेगा? जैसे अभी आपने मेंशन किया कि सेल्फ डेवलपमेंट प्लेज अ वेरी वाइटल रोल इन एवरी ह्यूमन बींग जर्नी. सो दैट इज व्हाट इज माय फर्स्ट एडवाइस, कि लर्निंग शुड बी द कंटिन्यूअस प्रोसेस. बिकॉज व्हेन यू स्टॉप लर्निंग न्यू थिंग्स नो, एक्चुअली यू आर स्टॉपिंग योर करियर ऑल्सो. मीन्स दो यू मस्ट बी डूइंग सम जॉब, बट इट इज अ स्टैगनेंट काइंड ऑफ थिंग. इफ यू वॉन्ट टू गेट हियर, एक्चुअली यू शुड बी हियर. बिजनेस को अगर यहाँ लेके जाना है तो आपको यहाँ जाना पड़ेगा. बिजनेस अपने आप यहाँ नहीं जाएगा, आपको यहाँ पे रहके. सो द थिंग इज यू हैव टू ऑफ कोर्स लर्न अ लॉट. सेल्फ डेवलपमेंट करना जरूरी है. और इवन गवर्नमेंट के भी बहुत सारे इनिशिएटिव वेमेन एम्पावरमेंट पे होते हैं. क्यों होते हैं? क्योंकि जब एक वेमेन एम्पावर होती है तो वो पूरी फैमिली को एम्पावर करती है. वाह तो अपना मोटिवेशन बहुत जरूरी है. अगर वही विमेन अगर बिल्कुल दुखी है, स्ट्रेस से भरी है, तो शी इज एक्चुअली सेंडिंग दैट वाइब्स टू द होल वाइब्स फैमिली, है ना? तो वो क्या है, फिर वो पूरी फैमिली को वही, वो क्या देगी? वो उसका स्ट्रेस देगी, वो उसका टेंशन देगी, वो उसका प्रेशर देगी. बट वही सोचो कि वो विमेन खुद बहुत खुश है अपने आप को, वो बहुत सेल्फ लव देती है, मोटिवेटेड है, तो पूरी फैमिली जो है वो भी मोटिवेटेड होगी, और पूरी फैमिली भी एम्पावर होगी उसे देख के, इंस्पायर होगी. तो वही है कि मैंने देखा है लेडीज को मतलब बहुत छोटा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, लेकिन हाँ मैं बहुत बिजी हूँ, मुझे कितना काम है, मुझे कितनी चीजें करनी है. अरे यू आर नॉट डूइंग सम रॉकेट साइंस काइंड ऑफ थिंग, है ना? बहुत अलग नहीं करो, सबको करना है. घर के काम सबको होते हैं, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सबकी होती है. हर कोई अपनी लाइफ में मदर है और सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज है. तो यू के नॉट से कि मेरे पास टाइम नहीं है एंड ऑल दोस काइंड ऑफ थिंग. सो यस, दिस इज व्हाट इज अ स्मॉल एडवाइस, कि वर्क ऑन योर सेल्फ. एक्सरसाइज करना, मेडिटेशन करना, रीडिंग करना, सुबह जल्दी उठना, अच्छा राइट फूड खाना, दिस इज व्हाट इज समथिंग व्हिच यू कैन डू फॉर योर सेल्फ.
And self love is very important. Actually, if you don't love yourself, you cannot spread that love in the society. The society. So yes, this is what is very important aspect. You should be motivated and you should be like मेरी जैसे हमेशा smiling रहना चाहिए, अपने खुश रहना चाहिए. तो वही सबसे बड़ा motivation रहेगा. आपको देख के लोग खुश होने चाहिए. That is what is first thing. Fantastic, fabulous, amazing, and awesome and superb. I think mere mind mein se to yahi thoughts aa rahe in this episode. I'm sure ki those who are watching this, they might be also be able to relate with me. So Dr. Neeta, thank you very much for this time and sharing your thoughts, sharing your journey, which is combination of a lot of vision hai, mission hai, challenges hai, mentors hai, gurus hai, success hai, setbacks hai. So thanks for sharing that. And it's really amazing time for me. If you want to conclude anything from your side to the viewers, you can. So my deep gratitude to you. Thanks for the opportunity. And thank you very much, viewers, to watch this. Really, definitely, I want you all, I wish a lot of success to everyone. Just like Navadurga, I give a lot of power to all the women who are watching this video. So thank you. Thanks a lot. Thanks a ton to all of you. Thank you. Thank you.